डब्ल्यूएचओ ने भारत में बिक रहे कफ सिरप के बारे में वार्निंग जारी किया है कि ये जो कफ सिरप है ये स्वास्थ्य के लिए सही नहीं है, इससे लोगों की जान भी जा सकती है। आपने देखा होगा मध्य प्रदेश में जहरीले कफ सिरप पीने से लगभग 20 बच्चों की मौत हो गई। पर इसमें क्या हुआ, इसमें किस किस पर ये जांच जो है वो बैठी, ये कोई नहीं जानता। किस पे कार्रवाई होगी ये भी कोई नहीं जानता। क्यों? क्योंकि ये भारत है और यहाँ पर गरीब आम जनता की जान का कोई कीमत नहीं है। यहाँ आप मर जाइए, कोई आपको पूछने वाला नहीं है। सोचिए आखिर जहरीले कफ सिरप मार्केट में कैसे बिक रहे हैं। बिना सरकार के मिली भगत या अधिकारियों के मिली भगत के ये संभव है?